वेलकम टू एम ए गुड फॉर्म ऑल पेट्स चैनल। मैं आज आपको इंजन बोली जहानुमा गिरौंड के पास से वीडियो बतला रहा हूँ। भाई का एग्जैक्टली लोकेशन है जहानुमा गिरौंड। अगर आप लोग जहानुमा गिरौंड के पास भी जाकर भाई को कॉल कर लेंगे तो भाई आप लोगों को पिक कर लेंगे। भाई का नंबर मैं आप लोग को टाइटल में दे दूंगा। जो भी मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए। आज की वीडियो में मैं आपको बम्पर ऑफर में एक वाइट देसी मेल बतलाना है। देख सकते हैं आप लोग, एकदम खूबसूरत बकरा है, घर का पले हुआ, चुन्नी पत्ता घास वगैरह पे सब पे सेट है बोल के भाई बतला रहे हैं। भाई का एग्जैक्ट लोकेशन है जहानुमा गिरौंड। आप लोग गिरौंड के पास भी जाकर भाई को कॉल कर लेंगे तो भाई आप लोगों को पिक कर लेंगे। आज की वीडियो में मैं आपको एक देसी मेल बतलाने वाला हूँ। देख सकते हैं आप लोग, माशाल्लाह से गुड कंडीशन में घर का पला हुआ बकरा है, चुन्नी पत्ता घास वगैरह पे सब पे सेट है। इसका आस्किंग प्राइस है 8,500 रुपये। स्लाइटली नई के बराबर नेगोशिएबल होता बोल के बोल रहा हूँ भाई। देखिए आप लोग, भाई ज़्यादा रेट बोले नहीं, 8,500 रुपये भाई का रेट है। नई के बराबर नेगोशिएबल करते बोले भाई। जिस किसी भी भाई को इंटरेस्ट है आप लोग जाइए, जाकर देख कर लीजिए। देख सकते हैं आप लोग, माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत घर का पला हुआ बकरा, एकदम हेल्थी गुड कंडीशन में है। 10.5 से 11 महीने का रहेगा इसकी एज। भाई बोल रहा है 10.5 से 11 महीने का, अभी दूध के दाँत पे है। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर